जिंदगी में सबको हर चीज़ फास्ट एंड फॉरवर्ड चाहिए। सक्सेस भी जल्दी, रिस्पेक्ट भी जल्दी, और सबका दिल भी जल्दी जीतना है। पर एक बात सुन, तेरा टाइम आएगा, पर पहले तुझे खुद को प्रूव करना पड़ेगा। दुनिया रिस्पेक्ट देखती है, स्ट्रगल किसी का नहीं। इसलिए रोना मत, रुकना मत, क्योंकि तू हार के भी जीतेगा अगर खुद से हारना छोड़ दे। और याद रख, किसी का भी प्लान ए बनने से पहले अपने लिए ऑप्शन 1 बन।